हेलो दोस्तों। स्वागत है आप सबको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात करने वाले हैं लखनऊ जंक्शन और नई दिल्ली तेजस एक्सप्रेस के बारे में। मुंबई करमाली और मदुरई चेन्नई तेजस के बाद ये देश की तीसरी तेजस ट्रेन होगी। तेजस ट्रेन के फीचर्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, जैसे कि ये इसमें ऑटोमेटिक डोर होता है और इस ट्रेन के हर बर्थ के पीछे एक आपको एलसीडी स्क्रीन एलईडी स्क्रीन लगी होती है, जिससे कि आप इंफोटेनमेंट सिस्टम लगा होता है। इसमें आप गाने सुन सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं, कुछ मूवीज इसमें डाउनलोडेड हैं। और इसके साथ ही आपको सीट पर बैठ के अटेंडेंट को बुलाने की फैसिलिटी भी मिलती है और अन्य फीचर्स तो आपको पता ही होंगे। तो बात करते हैं हम इस तेजस ट्रेन के बारे में। दोस्तों, ये देश की पहली प्राइवेट तेजस ट्रेन होगी और काफ़ी इंतजार के बाद इस ट्रेन को फाइनली पटरी पर लाया जा रहा है। 4 अक्टूबर 2019 को उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी इस हरी झंडी दिखा के इस ट्रेन को रवाना करेंगे और उस दिन ये ट्रेन चलेगी 00501 ट्रेन नंबर से। सर्विस इसकी 5 अक्टूबर से रेगुलर होगी और नई दिल्ली से लखनऊ जंक्शन आते वक्त इसका ट्रेन नंबर होगा 82502 और लखनऊ से नई दिल्ली जाते समय इसका ट्रेन नंबर होगा 82501। ये ट्रेन हफ्ते में 6 दिन चलेगी, केवल ट्यूसडे को ये ट्रेन नहीं चलेगी। इस ट्रेन की जो मैक्सिमम स्पीड है वो कानपुर से नई दिल्ली के बीच में 130 की दी गई है। उसके अलावा ये कानपुर से लखनऊ के बीच में 90 से 100 के बीच में चलेगी। और अगर हम ट्रेवल टाइम और स्टॉपेज की बात करें तो लखनऊ जंक्शन से ये ट्रेन सवेरे 6:10 पे रवाना होगी और कानपुर और गाजियाबाद में इसका स्टॉपेज रखा गया है और नई दिल्ली पे ये ट्रेन 12:25 दोपहर पे पहुंचेगी। दोनों स्टेशन के बीच में दूरी 511 किलोमीटर है और लखनऊ से नई दिल्ली जाते वक्त ये ट्रेन 6 घंटे 15 मिनट चलेगी। इसकी एवरेज स्पीड 82 किलोमीटर के अप्रॉक्सीमेट है और जब ये रिटर्न में वापस आएगी तो ये नई दिल्ली से 3:35 को दोपहर को खुलेगी और गाजियाबाद और कानपुर को रुकते हुए ये ट्रेन रात को 10:05 पे लखनऊ पहुंचेगी। रिटर्निंग में ये ट्रेन 6 घंटे 30 मिनट लेगी और इसकी एवरेज स्पीड 79 किलोमीटर अप्रॉक्स रहेगी। देश की पहली प्राइवेट ट्रेन में पैसेंजर्स को लुभाने के लिए आईआरसीटीसी काफ़ी फैसिलिटीज दे रहा है। देश की अन्य प्रीमियम ट्रेन यानी कि राजधानी, दुरंतो, शताब्दी और वंदे भारत की तरह आप इसमें भी यात्रा के दौरान स्वादिष्ट व्यंजन का लुत्फ उठा सकते हैं और साथ ही पैसेंजर्स को कॉफ़ी वेंडिंग मशीन से कॉफ़ी भी दी जाएगी। इसी के साथ ही आईआरसीटीसी आपको ऐसी फैसिलिटीज देगा कि यात्रा के दौरान आप ट्रेन में शॉपिंग भी कर सकते हैं। ट्रेन में आप यात्रा का लुत्फ तो उठा ही रहे हैं, साथ ही यात्रा शुरू होने के पहले या खत्म होने के बाद आप चाहे तो नई दिल्ली स्टेशन पर आईआरसीटीसी के लग्जरी लॉन्च का भी लुत्फ उठा सकते हैं, वो भी फ्री में। और अन्य फैसिलिटीज की बात करें तो टिकट कैंसिलेशन चार्ज काफ़ी कम है इस ट्रेन में। अगर आप शेड्यूल डिपार्चर के 4 घंटे पहले अपना कंफर्म टिकट कैंसिल कराते हैं तो आपका केवल 25 रुपये कटेगा। अगर वही हम दूसरे ट्रेनों से कंपेयर करें तो उसी टाइम ड्यूरेशन में अगर आप टिकट कैंसिल कराते हैं तो आपका ट्रेन टिकट का आधा पैसा कट जाएगा। दोस्तों, कोई भी चीज़ हमें फ्री में नहीं मिलती। अगर एक तरफ से सेवा हमें आईआरसीटीसी फ्री में दे रहा है तो वो दूसरी तरफ से ज़्यादा पैसे भी वसूल रहा है। ट्रेन में एक डायनेमिक फेयर लगता है, मतलब कि जैसे जैसे ट्रेन की सीटें भरेंगी वैसे वैसे इसका किराया भी बढ़ेगा। ये तो नॉर्मल है, आपका राजधानी, दुरंतो, शताब्दी की तरह है, लेकिन इसका बेस फेयर भी काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप लखनऊ से नई दिल्ली के बीच आप ट्रेवल करते हैं तो चेयर कार में इसका बेस फेयर है वो 1125 रुपये से स्टार्ट है और इसकी अपर लिमिट करीब करीब 3000 रुपये तक की है। अगर आप एग्जीक्यूटिव चेयर कार की बात करते हैं तो इसका बेस फेयर 2310 रुपये से स्टार्ट है और ये आपको 4000 रुपये के अप्रॉक्स पड़ेगा। वही अगर हम नई दिल्ली से लखनऊ अगर आ रहे हैं इस ट्रेन में तो बेस फेयर हमारा 1280 से शुरुआत है और अपर कैप लिमिट इसमें 3295 है। और अगर एग्जीक्यूटिव कार की बात करते हैं तो बेस फेयर इस ट्रेन का 2450 रुपये है नई दिल्ली से लखनऊ में और इसका अपर कैप लिमिट 4335 है। और इसके साथ ही इस ट्रेन में कोई भी कंसेशन हमें नहीं मिलता है, जैसे कि सीनियर सिटीजन डिस्काउंट हो गया या हमें कोई चाइल्ड कंसेशन हो गया या कोई भी अन्य तरह का कंसेशन हमें इसमें नहीं मिलता है। ये बिल्कुल वंदे भारत की तरह है और इसमें बच्चे जो भी 5 साल के ऊपर है तो उनका हमें फुल फेयर देना पड़ता है। तो अब हम बात करते हैं इस ट्रेन के एडवांस रिजर्वेशन पीरियड के बारे में। इस ट्रेन का एडवांस रिजर्वेशन पीरियड 60 दिन का दिया गया है। उसके पहले आप इस ट्रेन का टिकट नहीं करवा सकते हैं। आप इस ट्रेन का टिकट करवाने के लिए आईआरसीटीसी वेबसाइट, आईआरसीटीसी ऐप या कोई अन्य थर्ड पार्टी ऑनलाइन ऐप या वेबसाइट यूज़ कर सकते हैं। रेलवे रिजर्वेशन काउंटर पे इसका टिकट नहीं मिलेगा।
और साथ ही में तत्काल टिकट की फैसिलिटी भी इस ट्रेन में नहीं दी गई है। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट देके अपनी राय हम मुझे ज़रूर दें। और साथ ही साथ मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब बटन दबा के सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, ताकि कि कोई भी अपडेट जो मैं वीडियो डालूँ अपने चैनल पे वो आपको तुरंत मिल सके। थैंक यू।